प्रदेश के विभिन्न अंचलों में आज मौसम ने करवट ली और इस सर्द मौसम में मावट पड़ी। कोटा में भी सुबह से ही हल्की बूंदाबांदी का दौर जारी रहा। शहर के कई इलाके हल्की बारिश से तरबतर नजर आए। बारिश ने जनजीवन भी अस्त व्यस्त किया। इस सर्द मौसम में अचानक हुई बारिश से गलन में भी इजाफा हुआ और लोगों को ठिठुरन महसूस हुई। लगातार बारिश होने से सुबह से ही सूर्यदेव के दर्शन नहीं हुए।